हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे न्यू ब्लॉग में। आज की इस ब्लॉग में हम आए हैं राहुल भाई के पिग फार्म में। पिग फार्म में आप देख सकते हैं इतनी अच्छी अच्छी पिग्स हैं यहाँ पर, और छोटी भी हैं, और यहाँ पर मुर्गा भी है। मुर्गा को आपको दिखाते हैं, ये देखिए, एक दो और बाहर 2-3 मुर्गे हैं, और यहाँ पर सौर ऊर्जा भी लगा हुआ है। यहाँ पर ट्री भी हैं बहुत सारे, 2-3, और ये पीछे का गेट है।